ਇਹ ਧਮਾਨ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਅਮਰਜੀਤ ਧਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਨਿੱਘਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਸੈਕਟਰ 7 ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਨਵਯੁੱਗ ਰਾਮਲੀਲਾ ਅਤੇ ਦੁਸਹਿਰਾ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰਾਮਲੀਲਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੈਕਟਰ 7 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਝਲਕੀਆਂ ਵੀ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਰਾਮਲੀਲਾ ਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਤਾੜਕਾਬੱਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਸੀਤਾ ਸਵੰਬਰ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਜੋ ਇੱਥੇ ਕਲਾਕਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਮੇਕਅਪ ਰੂਮ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਆਓ ਫਿਰ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਖਣ ਲਈ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਇਹ ਧਮਾਨ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ। ਤਾਲੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਜਾਓ। ਇਹ ਰਾਮ ਨਾਮ ਕੀ ਪਟਕਾ ਸਾਧਾਰਨ ਪਟਕਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ, ਇਸਮੇ ਪ੍ਰਭੂ ਰਾਮ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਚਿਤਰਣ ਹੈ। ਪ੍ਰਦੀਪ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਸ਼ਬਦ ਸਿੰਧੂ ਕੇ ਗਲੇ ਮੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾਲੀਆਂ ਪਲੀਜ਼। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਆਭਾਰ। ਇਸ ਕਮੇਟੀ ਪਰ, ਇਨ ਕਲਾਕਾਰੋਂ ਪਰ, ਇਨਕੇ ਪਦਾਧਿਕਾਰੀਓਂ ਪਰ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੇ ਔਰ ਹਮ ਜੈਸੇ ਭਕਤ ਜਿਨਕੋ ਮੌਕਾ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਲੀਲਾ ਕਾ ਮੰਚਨ ਦੇਖਣੇ ਕਾ, ਯਹਾਂ ਪਰ ਹਮੇ ਐਸਾ ਹੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲਤਾ ਰਹੇ, ਯੇ ਦੇਤੇ ਰਹੇ। ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੇਂ ਨਹੀਂ ਲਊਂਗਾ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ, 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 ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕੀਤੇ ਸਮੇਂ ਨਿਕਾਲ ਕਰ ਯੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਹੈ ਕਲਾਕਾਰ ਹਮੇ ਯੇ ਬਤਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਕੈਸੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਆਪ ਸਭਕੋ ਯੇ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਰਾਮਲੀਲਾ ਕੇ ਮੰਚ ਪੇ ਜੋ ਜੋ ਰਾਮਲੀਲਾ ਜੈਸੇ ਹੋਤੀ ਹੈ ਇਸਮੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
ਸਿੱਖਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਫਲ ਤੈਨੂੰ ਪੀਂਦੇ ਹਮੇਸ਼ क्या नाम है आपका? विकास सूद। ओके, सो आज आपका रोल कौन सा है? लंकेश। वाह वाह, सो कैसा लग रहा है इस मंच में? इस मंच में मैं पिछले 25 साल से जुड़ा हुआ हूँ और रावण का अभिनय करना एक अपने आप में ही सबसे अनोखा अनुभव है जी। मैं आपको क्या बताऊँ, जब मैं रिहर्सल भी कर रहा होता हूँ और उन दिनों मेरा स्वभाव भी बदलना शुरू हो जाता है, मुझे खुद से ये फील होने लगता है कि मुझसे ज़्यादा सुपीरियर कोई भी नहीं है, मैं ही सब कुछ हूँ, सर्वो सर्वा मैं ही हूँ। इवन मेरे घर के मेरे फैमिली मेंबर्स भी मेरे को 2-2.5 महीने रिहर्सल और रामलीला के दौरान मुझसे नज़दीकियाँ नहीं रखते, दूरी बना के रखते हैं कि इसका पता नहीं चले किस बात पर ये बिखर जाए जी। इस रोल दौरान मतलब के आपको कुछ खाने पीने का कोई परहेज भी होता है? हाँ जी हाँ जी, जैसे ही हमारी रामलीला की तैयारियां शुरू हो जाती हैं, हम लोग चंदा इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं, तो मांस और मदिरा का सेवन जितने भी हम लोग कलाकार हैं और मेंबर्स हैं कोई भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करता उन दिनों में जी। सो कोई डायलॉग्स? डायलॉग्स तो बहुत हैं, एक छोटा सा सुना देना हूँ। दशधीर दशानन दशकंधर मैं रावण मैं ही परमेश्वर जय शंकर। और मेरे यदि छोटे हर एक काम को थोड़ा दुनिया में मैं बनके नाम को सबने सबने लगाया जोर उठ न सका कमा तो शर्म सार हो गए भाई भद्रु और सीता पुत्री समान है। गुरु भाई कहलाने के लिए अपनी जान बचाकर भाग गए हमारे सर तेरी लंका को हवा ने घेर लिया है, ठीक रहो और आग बुझाओ, अपने सोने की लंका को बुझाओ,
एक है, अभी तो मैं जा रहा हूं, स्वयं पर मैं तुझे बिना जीते, लेकिन रंग का अवश्य दिखलाऊंगा। ਆਪਣਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਸੋਮਨਾਥ ਨਾਮ ਹੈ, ਸੋਮਨਾਥ ਕਦਮ। ਓਕੇ, ਕਿਹੜੇ ਮੰਚ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੋ? ਮੈਂ ਨਵੀਂ ਗ੍ਰਾਮ ਲੀਲਾ ਦਸਹਰਾ ਕਮੇਟੀ ਸੈਕਟਰ 7 ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਜੁੜਾ ਹੂੰ। ਮੁਝੇ ਪਿਛਲੇ 10-15 ਸਾਲੋਂ ਸੇ ਮੈਂ ਇਹ ਰੋਲ ਕਰਤਾ ਆ ਰਹਾ ਹੂੰ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਵਿਸ਼ਵਾਮਿੱਤਰ ਕਰ। ਹਾਂ, ਵਿਸ਼ਵਾਮਿੱਤਰ ਜੀ ਕਾ ਰੋਲ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਕੋਈ ਔਰ ਰੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਹਾਂ, ਰਾਜਾਓ ਕਾ ਪਹਿਲੇ ਰੋਲ ਕਰਦਾ ਥਾ, ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਯਹਾਂ ਕੇ ਮੰਚ ਮੇਂ ਮਤਲਬ ਸੇਵਾਦਾਰ ਕਾ ਕਾਮ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਫਾਰ ਜੋ ਵੀ ਕਾਮ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਮੈਂ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਜੀ। ਜੀ, ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਆਪ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਜੀ ਕੇ ਸਾਥ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੋਏ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਸੇ ਰਾਮ ਜੀ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੇ ਕਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਰਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਹਰ ਸਾਲ ਕਬ ਰਾਮਲੀਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਰਿਹਰਸਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਜੁੜ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰ ਸਭੀ ਲੋਕੋ ਸੇ ਮਿਲਣਾ ਜੁਲਣਾ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਕਾਰਯ ਆਪਣੇ ਕਾਮ ਮੇਂ ਲਗੇ ਰਹਤੇ ਹੈ। ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ। ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਪੂਨਮ ਹੈ। ਆਜ ਇਸ ਨਵਯੁਗ ਜੋ ਕਲੱਬ ਹੈ, ਇਨਕੇ ਜੋ ਮੰਚ ਪਰ ਆਪ ਕੌਨ ਸਾ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਜੀ, ਮੈਂ ਆਜ ਅਹਿਲਿਆ ਕਾ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ। ਅਹਿਲਿਆ ਕਾ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਸੇ ਆਪ ਇਸ ਮੰਚ ਕੇ ਸਾਥ ਜੁੜੇ ਹੋਏ? ਅਭੀ ਤੋ ਮੇਰੇ ਕੋ 2 ਸਾਲ ਹੋਏ, ਉਸੇ ਪਹਿਲੇ ਹਮ ਦੇਖਨੇ ਆਤੇ ਥੇ। ਪਹਿਲੇ ਕੌਨ ਸਾ ਰੋਲ ਕਰਤੇ ਥੇ? ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਸੁਮਿਤਰਾ ਕਾ ਕੀਆ, ਅਬ ਮੈਂ ਕੌਸ਼ਲਿਆ ਔਰ ਅਹਿਲਿਆ ਕਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ। ਅਬ ਦੋ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕੌਸ਼ਲਿਆ ਕਾ ਕਰੇਂਗੇ? ਹਾਂਜੀ। ਓਕੇ, ਅਬ ਦੋ ਰੋਲ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕਰਤੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ। ਕੋਈ ਡਾਇਲੋਗ ਯਾਦ ਹੈ?
अभी तो अहिल्या का ही है। अहिल्या का करो। जिन चरणों से मुद्दत से आज थी, आज उन चरणों के स्पर्श से मुझे एक नया जीवन मिला है। जिस चरणों से गंगा निकले वह चरण अति सुखदायक है। जिन चरणों का शिव पूजन करे वह चरण पूजन लायक है। दो वरदान मुझे जो वरदान देना चाहते हैं। जय श्री राम। जय श्री राम। की नाम है तुहाडा? नेहा कपूर। ओके, तुसी भी इस मंच दे नाल जुड़े हुए हो? हाँ जी, मैं 4 साल से इस मंच के साथ जुड़ी हुई हूँ। okay. और मेरा रोल शबरी का और मंदोत्री का है। हाँ जी। तो दो रोल आप इस मंच पे करते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ आने के बाद हमें बहुत मतलब अच्छा लगता है, एक अच्छी वाइब आती है। हम लोग इतना नवरात्रों में राम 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 जप रहे हैं, और क्या चाहिए। तो शबरी जी का रोल है, उसमें बड़ी चिंतित होती है जो राम को देखने के लिए बचपन से लेकर बूढ़े तक। 108 ईयर्स ओल्ड, और उन्हें राम जी जैसे ही मिलते हैं उन्हें वो अपने झूठे बैल खिलाती हैं, उसी के बाद वो बस खत्म हो जाते हैं। कोई डायलॉग याद है? हाँ जी, डायलॉग्स मुझे याद हैं कि आहो भाग्य मेरे जो आपके दर्शन हुए प्रभु। तो जय श्री राम। जय श्री राम। क्या नाम है आप? जय श्री राम, मेरा नाम राहुल राणा है जी। हाँ जी। आप कौन सा रोल निभा रहे हो इस मंच? मैं सर इस बारी लक्ष्मण का रोल प्ले कर रहा हूँ। मेरे को 3-4 साल हो गए लक्ष्मण का रोल प्ले करते हुए, मुझे बहुत अच्छा लगता है, काफ़ी टफ भी है, कुछ सीखने के लिए मिलता है, हर साल कुछ नया नया करने की सोचता हूँ। बाकी सब मैं ट्राई कर रहा हूँ, पूरा अपनी तरफ से पूरा अच्छी करने की कोशिश है। और ये रोल तो बड़ा टफ है, बड़ा एग्रेसिव है, बाकी पब्लिक को अच्छा लगता है मेरा रोल। मैं इस करके अब नेक्स्ट ईयर भी और अच्छा परफॉर्मेंस करूंगा। इस साल तो है ही है, अगले साल की भी कुछ नेक्स्ट परफॉर्मेंस करूंगा। जो लक्ष्मण का रोल है बड़ा क्रोधित रोल है। हाँ जी, हाँ जी। सो कोई डायलॉग सुनाएंगे? राजन होकर किस कदर ज्ञानवान बलवान, एक जरा सी बात पर वीरों का अपमान। क्यों बने विचार करते हो, ये वचन आपके तीखे हैं, करते हैं घायल हृदय को, बरछी है बाण सलीके हैं। एक एक छेद है छाती में, एक एक आपकी वाणी में, सबको अपमानित कर डाला, केवल केवल इनकी नादानी में। जल को थल कर दूं, थल को जल कर दूं, ले आऊं तोड़ सितारों को, सूरमे की तरह पीस के रख दूं इस पृथ्वी और पहाड़ों को। जय श्री राम। क्या नाम है आपका? जय श्री राम, मेरा नाम निशा है। ओके। आप यहाँ पे कौन सा रोल कर रहे हो? मैं सीता का रोल कर रही हूँ। ओके। हाँ जी। पहले भी किया है सीता का रोल? यहाँ नहीं किया, टैगोर में किया मैंने। टैगोर? हाँ जी, टैगोर थिएटर में मैं ही करती हूँ इस रामला की तरफ से। ओके। और यहाँ पे मेरा पहला साल है कि जो मैं सीता का रोल कर रही हूँ। हाँ जी। तो कैसा लग रहा है आपका सीता का रोल करके? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है वैसे तो, मतलब मुझे पहले करना था पर मौका नहीं मिला, पर इस साल मुझे मौका मिला है। मैं बहुत खुश हूँ कि अंकल ने मुझे मौका दिया है सीता का, और बस। ओके। हाँ जी। तो कोई डायलॉग याद है? हाँ जी। हाँ, ए लक्ष्मण देखो तुम, रघुराई तुम्हें पुकार रहे, भाई के थके हुए बाजू भाई की राह निहार रहे, भगवान ना जाने अपने सुख कितने कष्टों के मुख में है, लक्ष्मण देखो तुम, रघुराई इस समय दुख में है। जय श्री राम। जय श्री राम। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नवीन कुमार। कौन सा रोल निभा रहे हो आप? मैं श्री राम जी का किरदार कर रहा हूँ नवीग्रह मिलन दशहरे कमेटी में जी। तो कितने सालों से इस मंच से जुड़े हो? मैं, मेरा ये 26वां साल है इस मंच के साथ। बचपन से ही मैं स्टेज पे रोल करता आ रहा हूँ। पहले कोई और रोल किए होंगे? इससे पहले भरत का किया मैंने, सीता किया मैंने 7 साल रोल, कौशल्या, सुमित्रा, कीकई, बहुत सारे फीमेल कैरेक्टर भी मैंने बहुत किए हैं और वैसे भी छोटे रोल किए हैं। पर अभी पिछले 4 साल से मैं राम का रोल कर रहा हूँ। तो कोई डायलॉग, कोई राम का मीठा सा। शिव धनुष तोड़ने वाला भी कोई शिव का प्यारा ही होगा, जिसने यह अपराध किया वो दास आपका ही होगा। जय श्री राम। जय श्री राम। नाम है आपका? सुशील। इस मंच पे आप कौन सा रोल कर रहे हो? अभी तो मैं राम का रोल कर रहा हूँ। मैं पिछले 8 ईयर से अलग अलग रोल करता आ रहा हूँ, जैसे मंत्री का, राजा का, बहुत सारे रोल करे। मेरे को बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे आना। यहाँ आने के बाद मेरे को घर जाने का मन ही नहीं करता। हाँ जी। इस मंच के अलावा कहीं और भी गए? नहीं नहीं, और कहीं नहीं, बस यहीं से जुड़े, यहीं पे खत्म हो जाएंगे। अच्छा, कब से जुड़े हो यहाँ? 8 सालों से जुड़े हैं हम, पिछले 8 सालों। हाँ जी। तो कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, अलग अलग चीजें सीखने को मिलती है, नई नई बातें होती है। हाँ जी। आपका कोई डायलॉग याद है? हाँ जी, मेरे को अपना राम का डायलॉग याद है। पिताजी हमको समझे नहीं, भय से हमारा क्या संबंध, भय भगाने को राम है, दुष्टों का नाम जग से मिटाने को राम है, आज्ञा पालन आपकी करने को राम है, सम्मुख पिताजी आपके शीश झुकाने को राम है। जय श्री राम। जय श्री राम। क्या नाम है आपका? सोनी। आप इस मंच से जुड़े हो जो 7 सेक्टर में, कब से जुड़े हुए? मैं इस साल से जुड़ी हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप यहाँ पे क्या, कौन सा रोल निभा रहे हो या क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पे मेकअप करती हूँ, सब जो जितनी भी गर्ल्स हैं, और मेकअप आर्टिस्ट हूँ मैं यहाँ पे। और सबको बहुत अच्छा लगता है मेरा मेकअप। जो जेंट्स हैं उनका भी मेकअप करते हो? हाँ, मतलब कोई कोई जो बोलता है मैं उनका कर देती हूँ, मैं किसी को मना नहीं करती, सबका कर देती हूँ। इसके अलावा भी कहीं किया है? नहीं, फर्स्ट टाइम यहाँ पे किया। फर्स्ट टाइम किया है, वो भी इसी रामलीला? हाँ जी, हाँ जी। तो कैसा लग रहा है यहाँ? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब अच्छा लगता है मुझे। अच्छा लग रहा है। तो जितने भी यहाँ पे आर्टिस्ट हैं उनकी नेचर कैसी लग रही है आपको? सबका अच्छा नेचर है, सब अच्छे से आराम से करवाते हैं, और कोई भी जल्दबाजी नहीं करता, सब अच्छे से आराम से करवाते हैं अपना मेकअप, शांति से बैठ के। जय श्री राम। जय श्री राम। आपका क्या नाम है? मेरा नाम वंशिका है। आप भी यहाँ पे मेकअप करते हो? हाँ जी, मेकअप और ड्रेस पहनाने का हेल्प। ओके, तो आप कब से यहाँ से? मेरे को 3 साल हो गए हैं इस रामलीला में। 3 साल से इसी मंच से? हाँ जी। इसके अलावा क्या करते हो? इसके अलावा कॉलेज। कॉलेज जाते हो? कॉलेज। हाँ जी। कौन सी क्लास में? मैं बीए सेकंड। ओके, तो ये काम भी ये शौक के लिए करते हो? ऐसी इच्छा के लिए, शौक भी है एक तरह से, कीड़ा ही है एक्टिंग का।
ओके ओके, एक्टिंग भी करते हो? हाँ जी। कौन सा रोल करते? पिछले साल सीता का किया था, इस साल तारा का रोल। तारा का रोल? हाँ। तारा जो बाली जी के साथ होती है? हाँ जी। क्या कहेंगे इस मंच के बारे में? बहुत अच्छा मंच है, प्लीज आके लोग इस मंच में आके ट्राई करो रोल करने का, बहुत मजे आते हैं, मतलब बहुत अच्छा रोल करवाते हैं। और प्रदीप रावत अंकल बहुत मोटिवेट करते हैं, नवीन भैया, कैलाश भैया बहुत मोटिवेट करते हैं रोल करने में, बहुत ज़्यादा। जैसे यहाँ पे जेंट्स भी होते हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं आती? नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सपोर्ट करते हैं हर चीज़ का, हर लड़कियों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बहुत मोटिवेट करते हैं, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा कुछ भी जो शक वगैरह कुछ भी नहीं है, बहुत अच्छे हैं यहाँ के लड़के लोग, बहुत ज़्यादा। जय श्री राम। जय श्री राम। प्रदीप रावत जी, तुसी इस मंच के डायरेक्टर भी हो, तो बहुत निर्भर होंदा डायरेक्शन देन ते कि कलाकार किस तरह मतलब कि एक्टिंग करते हैं, तो तुसी खुद भी इत्थे रोल कर रहे हो, सो पहले तो ये दसो कि बच्चे मतलब कि किस तरह तुहाडा जो एक्टिंग है ठीक कर रहे हैं? बच्चे बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, जैसे उनको सिखाया उससे भी अच्छा कर रहे हैं जी। कुछ नवे हैं वो भी अच्छा कर रहे हैं, जो पुराने हैं वो तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, उन्होंने पूरी मेहनत करी है, जितनी उन्होंने मेहनत करी है ना वो अब मंच पे पूरा दिखा रहे हैं जी। जो उन्होंने मेहनत करी है उसका नतीजा मंच पे आप देख रहे हैं, वो पूरा अपने तसल्ली से कर रहे हैं जी। किसी भी कलाकार से किसी भी प्रकार की कोई शिकायत नहीं है। ओके। जैसे चाहा था बिल्कुल हर कलाकार अपना रोल उसी ढंग से अदा कर रहा है जी। सो आप आज कौन सा अपना परशुराम जी का रोल? आज मेरा परशुराम जी का रोल है। ठीक है। जो मैं कई वर्षों से कर रहा हूँ। ओके। तो वो रोल आज मेरा था जी। सो जो बच्चे हैं जो रोल कर रहे हैं, सभी को एक परंपरा रखनी पड़ती है, जैसे खाने पीने की, वो सभी रखते हैं? बिल्कुल सभी रखते हैं, हमारा खाना अभी रात को हम 12 बजे के बाद खाते हैं खाना जी, 7 बजे बच्चे बुला लेते हैं तो हम उनके लिए डिनर का यहीं करते हैं अरेंज, यहीं से खा के वो अपने घर जाते हैं जी। और सारी मर्यादा में रहते हैं, सारे कलाकार जो है मर्यादा में रहते हैं, किसी भी प्रकार का कोई वो नहीं करते हैं, नराते के दिनों में नशा वगैरह बिल्कुल, वो हम 1.5 महीने पहले जब रिहर्सल होती है तो हम सबसे शपथ ले लेते हैं, हाथों में गाना बंधवा लेते हैं, तो किसी भी प्रकार का कोई नराते ख़त्म होने तक, इस समय हमारे स्टेज पे 29 तारीख तक जो चलेगी रामलीला उसके साथ कंपटीशन के साथ, तो तब तक हमारा कोई भी कलाकार किसी भी प्रकार का नशे का कोई भी वो नहीं करेगा, मांस और मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करेगा, ये हमने हर कलाकार को शपथ दिला रखी है, और हर कलाकार इस चीज़ को हमारे मानता है जी। दिल से मानता है, किसी भी प्रकार का कोई भी कलाकार ऐसा मिसबिहेव भी नहीं करता, तो इसलिए मेरे को अपने हर कलाकार पर पूरा गर्व है, वो मेरे हर कहना मानता है, हर प्रकार से मेरे को सहयोग करता है जी। सो परशुराम जी का कोई डायलॉग हो जाए? नालायक लड़के होश में आ, क्यों मुझसे लड़कर मरता है, मुझ जैसे क्रोधी के आगे किस लिए लड़कपन करता है, बात करना है मुझे अब ये बड़ा हटी मन लायक है, बालक का दोष ना देना मुझे, ये काट डालने के लायक है। जय श्री राम। जय श्री राम।